अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, इन दिस लेक्चर वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द फर्स्ट पैराग्राफ ऑफ ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स। ऑन डिस्ट्रॉइंग बुक्स इज द फिफ्थ चैप्टर इन योर टेक्स्ट बुक। वी विल डिस्कस दिस पैराग्राफ इन डिटेल। वी विल टॉक अबाउट डिफिकल्ट आइटम्स ऑफ वोकैबुलरी। We will discuss the meanings of difficult words. Then we will talk about the structures, different kinds of sentences used by the writer to construct this paragraph. We will also talk about the linking devices, linking words used by the writer to construct this paragraph. We will also look into the technique of the writer. He has used to say what he wants to say, because this is very much important. Once you become familiar with the technique used by master writers to communicate what they want to communicate, you are in a very good position to use similar techniques to communicate what you want to communicate. And then we will discuss how the writer has started the paragraph and how he has concluded the paragraph. Okay, first thing which you should do, if you have your book, textbook at hand, you should count the number of sentences used by the writer to construct this paragraph. Well, according to me, there are 9 or 10 sentences the writer has used to construct this paragraph. Well, this gives you an idea that there are paragraphs which have many sentences, and then there are paragraphs you will see when you will be going through this chapter and when you will be going through other chapters in your later lectures, that number of sentences vary according to the needs of the ideas presented in a paragraph. First of all, count the number of sentences. I think you will agree with me. There are 9 or 10 sentences in this paragraph. Well, now we are going to discuss these sentences 2 or 3 at a time. And when we will be discussing these sentences, we will be talking about many things. I have given you already the outline. We are going to talk about, we will talk about when we will be discussing this paragraph. Well, here are the first 3 sentences. Look at these sentences very carefully and try to decipher the technique of the writer, or try to understand how writers introduce their topics when they want to talk about something. Well, beginning is very much important. Look at the first sentence and then try to understand what writer has done to begin with. It says in the paper that 2 million volumes have been presented to the troops by the public. अब इस first sentence को देखें। Writer ने first sentence या अपने argument को, अपनी communication को begin करने के लिए एक newspaper report को use किया है। It says in the paper, इसका मतलब क्या होता है कि newspaper में आया that 2 million volumes have been, अब ये that clause और प्रिंसिपल क्लॉज दोनों देखें
तो हम कहते हैं कि ये एक किस्म का कम्प्लेक्स सेंटेंस है। आपने बताना है कि ये दैट क्लॉज किस किस्म की क्लॉज है, ये नाउन क्लॉज है, एडजेक्टिव क्लॉज है या एडवर्ब क्लॉज है। ठीक है, आपने गौर से इस सेंटेंस को देखने के बाद ये बताना है। एंड देन जो चीज़ इम्पोर्टेंट है और नोट करने वाली इस सेंटेंस में, वो पैसिव स्ट्रक्चर है दैट क्लॉज में। अब ये प्रेजेंट परफेक्ट की पैसिव स्ट्रक्चर है। आप इस स्ट्रक्चर को समझ लें तो आपको पास्ट परफेक्ट और फ्यूचर परफेक्ट टेंसेज की स्ट्रक्चर, पैसिव स्ट्रक्चर को कैसे यूज़ करते हैं आसानी से पता चल जाएगा। अब अगर आप पैसिव स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कशन करते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने टीचर्स के साथ और अपने सीनियर्स के साथ, तो ऑफ कोर्स एक्टिव स्ट्रक्चर्स का भी आपको पता चल जाता है कि इन तीनों टेंसेज में एक्टिव स्ट्रक्चर्स कैसे होती हैं। अब बाय द पब्लिक, ट्रूप्स आपको पता है मीनिंग क्या होता है, फौजी दस्ते, एंड बाय द पब्लिक अवाम की तरफ से, यानी अवाम ने कोई 2 मिलियन वॉल्यूम्स वॉल्यूम्स यहाँ पे बुक्स भेजी फौजियों को, और ये न्यूज़पेपर में आया। ठीक है, नेक्स्ट सेंटेंस को अगर आप देखते हैं, इट वुड बी इंटरेस्टिंग टू इंस्पेक्ट देम। अब राइटर मजीद रिवील कर रहा है कि व्हाट ही इज गोइंग टू कम्युनिकेट, कि उनको देखना, उनका मुआयना करना दिलचस्पी वाली बात होगा। सिंपल सेंटेंस है, और सिंपल सेंटेंस को कंस्ट्रक्ट देखो कैसे किया गया है। फर्स्ट सेंटेंस में भी इट वाली स्ट्रक्चर यूज हुई है, एंड सेकंड सेंटेंस में भी ये इट से सेंटेंस को शुरू किया गया है। ठीक है, इट वुड बी इंटरेस्टिंग टू इंस्पेक्ट देम। अब ये टू इंस्पेक्ट देम ऑफ कोर्स एक इन्फिनिटिव फ्रेज है, और ये बार बार हम बात कर चुके हैं कि इन्फिनिटिव फ्रेजेस को आपने देखना है, या जिस टाइप के भी फ्रेजेस हो उनको आपने देखना है, और आपने देखना है कि आप कैसे उनको कंस्ट्रक्ट करेंगे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस अगर आप देखते हैं तो मोस्ट ऑफ देम, अब ये मोस्ट ऑफ देम सब्जेक्ट और नो डाउट बीच में एक एडवर्बियल या एक लिंकर यूज़ किया है राइटर ने। ठीक है, आर क्वाइट ऑर्डिनरी एंड सूटेबल। देखें इस सेंटेंस में, अब नो डाउट को शुरू में राइटर यूज कर सकता था, बट मोस्ट ऑफ देम और कॉमा देन नो डाउट कॉमा आर क्वाइट ऑर्डिनरी एंड सूटेबल सेमी कॉलन। ये कंस्ट्रक्शन राइटर ने क्यों यूज़ किया, क्यों इस किस्म की पंक्चुएशन यूज़ किया, ये आपने देखना है। बट इट वॉज पब्लिकली स्टेटेड दैट सच मैगजीन्स 20 ईयर्स ओल्ड गाइड्स टू द लेक डिस्ट्रिक्ट एंड बैक नंबर्स ऑफ वाइटकर्स अलमैनिक। ठीक है, असल में राइटर ने इस सेंटेंस के साथ कुछ प्रॉब्लम है, या तो इसे टाइप करते हुए प्रॉब्लम आया, या राइटर ने इस सेंटेंस को ग्रामेटिकली करेक्ट नहीं लिखा, क्योंकि बाद में ये इट वॉज पब्लिकली स्टेटेड, तो इसके बाद वाली जो ये वर्ड्स का ग्रुप है ये ग्रामेटिकली एक्सेप्टेबल नहीं है। बहरहाल वट एवर द प्रॉब्लम, आपको ये इस काबिल भी होना चाहिए कि आप देख सकें कि कहीं पे कोई ग्रामेटिकल प्रॉब्लम है, कोई कंस्ट्रक्शन सही नहीं है, तो आप उसको पॉइंट आउट कर सकें। बहरहाल इट वॉज पब्लिकली स्टेटेड। अब ये पब्लिक वर्ड पहले भी यूज़ हुआ था, पहले ये अवाम के लिए यूज़ हुआ था, अब ये सरकारी तौर पर बयान किया गया, यानी सरकारी तौर पर उन्होंने बयान दिया के लोगों ने कैसे मैगजीन्स 20 ईयर्स ओल्ड यानी यूजलेस टाइप ऑफ बुक्स भेजी गाइड टू द लेक डिस्ट्रिक्ट और बैक नंबर्स ऑफ वाइटकर्स अलमैनिक। तो इस किस्म की बुक्स लोगों ने भेजी, और इससे हमें आइडिया हो सकता है कि राइटर व्हाट राइटर विल टॉक अबाउट, राइटर किस किस्म की बात करेगा। तो आगे हम अगले सेंटेंसेस को देखते हैं बिफोर हम इस पे किसी भी किस्म की, इन तीन सेंटेंसेस पे किसी भी किस्म की कमेंट्री करें। हम अगले सेंटेंसेस को देखते हैं एंड देन हम इन सेंटेंसेस को आपस में लिंक करेंगे कि राइटर ने फर्स्ट पैराग्राफ कंस्ट्रक्ट करने के लिए अपने आर्टिकल का, अपने टॉपिक का कौन सी टेक्निक यूज़ की है। तो पहले ये अगले सेंटेंसेस देख लें, 2 या 3 सेंटेंसेस एक टाइम में हम देखेंगे एंड देन वी विल टॉक अबाउट दोज सेंटेंसेस। In many cases, one imagines such indigestible get into the parcel by accident, but it is likely that there are those who jump at the opportunity of getting rid of books they don't want. अभी सेंटेंस को देखें, राइटर ने
इस सेंटेंस को शुरू करने के लिए एक प्रपोजिशनल क्लॉज, एक प्रपोजिशनल फ्रेज यूज़ किया इन मैनी केसेस, ठीक है? ये क्यों यूज़ किया, इस तरह से करने का क्या एडवांटेज होता है, इस चीज़ के बारे में आपने सोचना है, इस चीज़ को आपने देखना है, इस पर आपने गौर करना है. वन इमेजिन्स, ऑफकोर्स ये प्रिंसिपल क्लॉज है, सॉरी प्रिंसिपल क्लॉज है. एंड अब सच इनडाइजेस्टिबल्स, इनडाइजेस्टिबल्स समथिंग विच इज नॉट ईजी टू रीड इफ वी आर टॉकिंग अबाउट द बुक्स, कि कोई ऐसी किताबें जिनको पढ़ा नहीं जा सकता, जिनको हजम नहीं किया जा सकता. गेट इन टू पार्सल्स बाय एक्सीडेंट, क्या है कि बाज़ औक़ात हादसतन ये इस किस्म की किताबें शामिल हो जाती हैं पार्सल्स में. यानी आप कुछ भेज रहे हैं किसी को विद सम इम्पोर्टेंट बुक्स, इस किस्म की बेकार सी किताबें जिनका राइटर ऊपर मेंशन करके है वो शामिल हो जाती हैं. आइडिया समझना मेरे ख्याल में इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है और होना भी नहीं चाहिए फॉर अ सेकेंड ईयर स्टूडेंट. लेकिन जो चीज़ समझनी है वो स्ट्रक्चर, के राइटर किस तरह से सेंटेंसेस को स्ट्रक्चर करते हैं. बट इट इज़ लाइकली दैट देयर आर दोज हु जंप एट द अपॉर्चुनिटी ऑफ गेटिंग रिड ऑफ बुक्स दे डोंट वांट. अब देखें कितनी सारी क्लॉजेस, ये बट वाली ऑफकोर्स इस किस्म की क्लॉज को हम जब बट से इस तरह से कोई क्लॉज शुरू कर रहे हैं उसे कोऑर्डिनेटिंग क्लॉज या इंडिपेंडेंट क्लॉज जो बोलते हैं, इट इज़ लाइकली ये है. देन ये इसकी सबऑर्डिनेट, देयर आर दोज, फिर हु जंप एट द अपॉर्चुनिटी, ठीक है, ऑफ गेटिंग रिड ऑफ बुक्स दे डोंट वांट, आगे एक और क्लॉज है. तो डिफरेंट क्लॉजेस इस किस्म के सेंटेंस को ऑफकोर्स हम सिंपल सेंटेंस, सॉरी कम्प्लेक्स सेंटेंस बोलते हैं, और कुछ लोग इस किस्म के सेंटेंसेस को कंपाउंड कम्प्लेक्स सेंटेंसेस भी बोलते हैं. बट ये थोड़ी ज़्यादा कन्फ्यूजिंग, अगर आप तीन कैटेगरीज में रखें आपके लिए सेंटेंसेस को समझना बड़ा आसान हो जाता है. जहाँ तक इस सेंटेंस में वोकेबलरी का ताल्लुक है, जंप एट का क्या मतलब होता है, फ़ायदा उठाना, टू टेक एडवांटेज, एंड देन अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा यूज होने वाला वर्ड, आई डोंट थिंक इट शुड बी डिफिकल्ट. ये गेट रिड ऑफ समथिंग, इस फ्रेज को याद रखना बिकॉज ये एक इडियोमेटिक फ्रेज है, निजात हासिल करना, दे डोंट वॉन्ट. अब डिफरेंट क्लॉजेस को देखें राइटर ने किस तरह से इस सेंटेंस में अरेंज किया है. And then is the question in next sentence, why have they kept them if they don't want them? यानी इस किस्म की किताबों को लोग रखते क्यों हैं अगर उन्होंने, अगर उनको इसकी ज़रूरत नहीं है. तो किस किस्म का पैराग्राफ लग रहा है, अभी तक आपने इस पैराग्राफ के 5 सेंटेंसेस को स्टडी किया, तो किस किस्म का पैराग्राफ? टू मी इट इज़ अ हैवी पैराग्राफ, इतना इंटरेस्टिंग किस्म का पैराग्राफ नहीं है. Beginning could have been a lot more interesting. ये मेरी criticism है. You may or may not agree with me. लेकिन इस sentence में आपस में link थोड़ा कमज़ोर लगता है मुझे. अच्छा, उसके बाद but most people, especially non-bookish, are very reluctant to throw away anything that looks like a book. अब वो question जो writer ऊपर करके आया उसका जवाब दे रहा है. अब ये बट यूज़ करना चाहिए था, नहीं करना चाहिए था? आप क्रिटिकली इस सेंटेंस को देखें. अगेन मोस्ट पीपल स्पेशली, ये स्पेशली वर्ड किस तरह से यूज़ होता है इसको अपने ख्याल में रखना है, जहन में रखना है. नॉन बुकिश पीपल आर वेरी रिलक्टेंट, रिलक्टेंट जो हिचकचाहट का शिकार होते हैं, जो नहीं चाहते. कि राइटर कह तो बड़ी सिंपल सी बात रहा है इसमें कि देयर आर पीपल who do not want to throw anything that looks like a book. And most of this kind of people are non-bookish people. यानी इतनी ज़्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं होते. और ये जो भी किताब इनके पास आती है, आगे राइटर बताएगा कि उसके साथ क्या सलूक करते हैं, क्या करते हैं उस किताब बुक लाइक थिंग का, उसे फेंकना नहीं चाहते. और जब फेंकना नहीं चाहते तो फिर वो इस तरह से किसी को गिफ्ट में दे देना चाहते हैं, जिस तरह से राइटर ऊपर बता के आया. अब अभी तक जो 6 सेंटेंसेस आपने स्टडी किए हैं, उन 6 सेंटेंसेस में अगर आप कोहरेंस देखने की कोशिश करते हैं, देयर इज अ कोहरेंस बट
टू मी इट इज अ लिटिल वीकर, थोड़ी कमजोर है. हाँ, और ये स्पेशली जो भी सेंटेंस है उसमें डिफरेंट क्लॉजेस के बारे में आप लाजमी देखा करें. अब ये बट की मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पे जरूर थी. मोस्ट पीपल स्पेशली नॉन बुकिश पीपल आर वेरी रिलक्टेंट टू थ्रो अवे एनीथिंग दैट लुक्स लाइक अ बुक. सेंटेंस वुड हैव बीन ऑल राइट, लेकिन राइटर ने यूज़ किया है और हम देख सकते हैं. तो ऑफकोर्स जहाँ पे राइटर लिखते हैं वहाँ पे इम्प्रूवमेंट की जगह भी होती है. बहरहाल इस सेंटेंस को, लास्ट सेंटेंस को अगर आप देखते हैं तो ये स्पेशली नॉन बुकिश पीपल. अब ये पीपल को एक्सप्लेन करने के लिए क्लॉज फ्रेज राइटर ने जो यूज़ किया, स्पेशली नॉन बुकिश पीपल. अच्छा, आर रिलक्टेंट टू थ्रो अवे एनीथिंग दैट लुक्स. अब ये दैट लुक्स लाइक अ बुक, एक एडजेक्टिव, एनीथिंग को एक्सप्लेन करिए एडजेक्टिव क्लॉज. तो आप ख्याल रखें कि वेन एवर यू आर राइटिंग आपने किस तरह से डिफरेंट काइंड ऑफ सेंटेंसेस को मिक्स करने हैं. और अगली चीज़ जिसका आपने ख्याल रखना है कि आपने कोहरेंस का कैसे ख्याल रखना है, कि आपके आइडियाज़ सेंटेंस में जितने भी आप आइडियाज़ दे रहे हैं दे शुड बी लिंक्ड टू वन अनदर. सेंटेंसेस का आपस में एक लिंक बनना चाहिए. एज अ स्टूडेंट बेहतरीन चीज़ तो ये है कि आप एक सेंटेंस में एक आइडिया दें. क्या करें, आप सबसे पहले अपना पॉइंट दें, देन एविडेंस दें उस पॉइंट को सपोर्ट करने के लिए, एंड फाइनली कोई एग्जाम्पल देना चाहते हैं एग्जाम्पल दें, एंड फिर आप बताएं कि इफ़ यू सपोर्ट समथिंग व्हाई डू यू सपोर्ट दैट थिंग. कि आप अगर किसी चीज़ को सपोर्ट करते हैं तो क्यों करते हैं, जो कुछ आप कह रहे हैं आप क्यों कह रहे हैं. तो दिस इज़ समथिंग वेरी सिंपल. इससे आपका 4 से 5 सेंटेंसेस का एक पैराग्राफ बनता है और वो पैराग्राफ बेहतरीन होता है. बहरहाल इसके बाकी सेंटेंसेस को भी हम देखते हैं. हमने तो देखना है जो कुछ राइटर ने लिखा है. हम एनालाइज करते हैं चीज़ों को. जब आप सेकंड ईयर की इंग्लिश पढ़ रहे हैं तो आपके जहन में ये होना चाहिए कि आप जस्ट आइडियाज़ के लिए उसको नहीं पढ़ रहे हैं, आप डिफरेंट स्ट्रक्चर्स के लिए भी उसको पढ़ रहे हैं. ऑफकोर्स वोकेबलरी के वर्ड इम्पोर्टेंट हैं और आप इन वर्ड्स को यूज़ करते हैं व्हेन यू आर कम्युनिकेटिंग योर आइडियाज़, तो इनको याद करना भी लाजमी है. लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग स्ट्रक्चर्स हैं कि राइटर किसी पॉइंट को किस तरह से डिफरेंट पैराग्राफ्स में ब्रेक करते हैं, फिर पैराग्राफ्स को किस तरह से सेंटेंसेस में ब्रेक करते हैं और उन सेंटेंसेस को आपस में किस तरह से रखते हैं कि एक मीनिंगफुल कम्युनिकेशन वाक्य होती है. अब हमें कोई आइडिया मिलता है और उस आइडिया मिलने से हमें जो ऑफकोर्स जितना भी लिटरेचर है उसका फर्स्ट पर्पस तो प्लेयर है, लेकिन प्लेयर हमें इंफॉर्मेशन के थ्रू भी आती है. ठीक है, हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, वी कम टू नो अबाउट समथिंग न्यू, तो ऑफ़ कोर्स उसका हमें हम एक खुशी महसूस करते हैं. सरप्राइज से भी हमें प्लेयर. मुख्तलिफ मैथडोलॉजीज़ होती हैं जिससे आप लोगों को प्लेयर प्रोवाइड कर सकते हैं. बहरहाल ये एक फंक्शन होता है और इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि आपने देखना है कि राइटर ने किस पर्पज़ के लिए कोई कम्युनिकेशन की है, कोई चीज़ लिखी है, और उस पर्पज़ की रोशनी में आपने देखना है कि वेदर द राइटर हैज़ सक्सीडेड और नॉट सक्सीडेड, या उसकी में इम्प्रूवमेंट की जगह है. और उसका बड़ा मकसद ये है कि आप देखेंगे कि मैं जब इस किस्म की कम्युनिकेशन सिचुएशन में इन्वॉल्व होऊंगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, वट विल मेक माई पैराग्राफ एन अफेक्टिव पैराग्राफ एंड वट विल इम्पैक्ट द क्वालिटी ऑफ अफेक्टिवनेस ऑफ माई पैराग्राफ. वो कौन कौन सी टेक्निक्स हैं, वो कौन कौन से इन्ग्रीडियंट्स हैं जो मैं शामिल करूँ अपनी राइटिंग में, सो दैट रीडर के लिए मेरी राइटिंग को पढ़ना एक प्लेयरेबल एक्सपीरियंस हो. पर नेक्स्ट सेंटेंसेज हम देखते हैं एंड देन ऑफकोर्स विल बी डिस्कसिंग दो सेंटेंसेज एज वेल. इन द मोस्ट इलिटरेट हाउसेज that one knows every worthless volume that is bought finds its way to a shelf and stays there. abhi sentence ko dekhiye again
राइटर ने इस सेंटेंस को शुरू करने के लिए क्या किया है? एक प्रेपोजिशनल फ्रेज को शुरू में रखा है। ये किस किस्म का सेंटेंस है? दैट से आपको आइडिया हो रहा होगा, ये दैट क्लॉजेज यूज हुई हैं, कि ये एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। अच्छा, अगर मैं आपसे कहूं कि आपने इस सेंटेंस में प्रिंसिपल क्लॉज को देखना है, तो प्रिंसिपल क्लॉज कहां पे है? कहां पे है? वेरी गुड। एवरी वर्थलेस वॉल्यूम फाइंड्स इट्स वे टू आ शेल्फ, ये इसकी प्रिंसिपल क्लॉज है, एंड स्टेज देयर। अब जब दो वर्ब्स को हम ये इस तरह से यूज करते हैं एंड के जरिए कंजंक्शन, सब्जेक्ट ऑफ कोर्स हमने मिस किया होता है, तो इस किस्म के सेंटेंस को हम एक कंपाउंड सेंटेंस बोलते हैं, और कंपाउंड हमने इसको उस वक्त बोलना था अगर इसमें दैट क्लॉजेज शामिल ना होती। बहरहाल, आप देखें कि किस तरह से प्रेपोजिशनल फ्रेज को शुरू में लिया गया है। इसको बाद में भी राइटर लिख सकता था, लेकिन पहले लेने का फायदा क्या है, इस चीज को आपने अच्छी तरह से नोट करना है। और जब आप इसको अच्छी तरह से नोट करेंगे, बार बार इस चीज पे गौर करेंगे कि किस तरह से प्रेपोजिशनल फ्रेजेस को सेंटेंस के शुरू में लेने से सेंटेंस की इफेक्टिविटी बढ़ जाती है, स्पेशली व्हेन वी आर इन्वॉल्व्ड इन अ कंटिन्यूअस कम्युनिकेशन, यानी वी वॉन्ट टू यूज मोर देन वन सेंटेंसेस इन ऑर्डर टू कम्युनिकेट अवर आइडियाज। तो क्या फायदा होता है कि सम इन सम ऑफ द सेंटेंसेस वी यूज अ प्रेपोजिशनल फ्रेजेस इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस। लाइक राइटर इसे लिख सकता था, एवरी वर्थलेस वॉल्यूम फाइंड्स इट्स वे टू अ शेल्फ इन इन द मोस्ट इलिटरेट हाउसेज दैट वन नोज। ओके, इस तरह से भी सेंटेंस को लिखा जा सकता था, लेकिन राइटर ने ये कंस्ट्रक्शन क्यों यूज की, दिस इज वेरी मच इम्पोर्टेंट। अब ये दैट क्लॉजेस का तो आपको पता चल गया होगा कि ये दैट क्लॉजेस एडजेक्टिव क्लॉजेस हैं, दैट वन नोज ये हाउसेज दैट एंड दैट वॉल्यूम दैट, तो इन नाउन्स की तरफ ये दैट पॉइंट आउट कर रहा है। अब जहां तक वोकैबुलरी का ताल्लुक है, आई डोंट थिंक इलिटरेट नया वर्ड है आप लोगों के लिए। इलिटरेट क्या होता है? अनपढ़। और वर्थलेस, जिसकी कोई अहमियत नहीं होती, वैल्यूलेस। शेल्फ का आपको पता है। अच्छा, नेक्स्ट सेंटेंस को अगेन देखें, उसी तरह से फिर प्रेपोजिशनल फ्रेज से शुरू किया। इन रियलिटी, ठीक है, इट इज नॉट मेयरली अबसर्ड टू कीप रबिश बिकॉज इट इज प्रिंटेड। अब यहां तक इस सेंटेंस को अगर आप देखते हैं, तो आप आसानी से इसको कैटेगराइज कर सकते हैं कि बिकॉज क्लॉज लगी हुई है, बिकॉज से शुरू हो रही है, तो ये किस किस्म का सेंटेंस है। ऑफ कोर्स यहाँ तक ठीक है। अब्सर्ड आपको पता है, मीनिंगलेस, रबिश, फजूल चीजें, एंड यानी आप इस चीज सिर्फ इसलिए चीजों को संभाल के रखें कि वो प्रिंटेड है, दिस इज समथिंग मीनिंगलेस। अच्छा, क्या है आगे एक्सप्लेनेशन राइटर दे रहा है, राइटर का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है? इट इज पॉजिटिवली अ पब्लिक ड्यूटी टू डिस्ट्रॉय इट, यानी ये पब्लिक ड्यूटी है। पब्लिक वर्ड काफी एम्बिवेलेंट वर्ड है, ये सरकारी मीनिंग, सरकारी तौर के मीनिंग पे भी यूज होता है, पब्लिक अवामी तौर पे भी यूज होता है, कि या तो अवाम को इनको तबाह कर देने, ये गवर्नमेंट को ये ड्यूटी लेनी चाहिए कि इस किस्म की बुक्स को डिस्ट्रॉय किया जाए, इस किस्म की बुक्स जिनकी कोई वर्थ नहीं होती या जो बहुत पुरानी हो जाती हैं, जो आउटडेटेड हो जाती हैं, जो ऑब्सोलीट हो जाती हैं, उनको डिस्ट्रॉय किया जाए, उनको ख़त्म किया जाए। क्यों ज़रूरी है? इस नेक्स्ट सेंटेंस में राइटर ने बताया, डिस्ट्रक्शन नॉट ओनली नॉट मेयरली मेक्स मोर रूम फॉर न्यू बुक्स बट सेव्स वन हेयर्स द ट्रबल ऑफ सॉर्टिंग आउट द रबिश और स्टोरिंग इट। ठीक है, इसलिए ज़रूरी है कि जब आप बेकार किस्म की किताबें ज़ाया कर देंगे, तो आपके पास और जगह होगी, जगह बन जाएगी जहाँ पे आप यूज़फुल किस्म की बुक्स रख सकते हैं। और दूसरा फ़ायदा राइटर ने बताया क्या है,
हेयर आपको पता है किसे बोलते हैं? वारिस, आपकी प्रोजनी जो आपसे से बाद में आते हैं, अब उनको आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत हो सकती है, और समटाइम्स वो हैरान होते हैं कि हमारे पेरेंट्स ने ये बुक्स रखी या हमारे दादा ने ये बुक्स रखी, तो कोई वजह होगी, तो उन्हें बड़ा डिफिकल्ट सिचुएशन का सामना। यहाँ पे राइटर ऑफ कोर्स ही इज ट्राइंग टू बी फनी, हाउ अफेक्टिव ही इज टू बी फनी, इट डिपेंड्स हाउ यू लुक एट द थिंग्स। पर इस सेंटेंस को अगर आप देखते हैं, नॉट मेयरली, नॉट ओनली बट आल्सो वाली स्ट्रक्चर है, राइटर ने मेयरली में इसको चेंज किया है, बट सेव्स वन हियर द ट्रबल ऑफ सॉर्टिंग आउट द रबिश और स्टोरिंग इट। तो ये नॉट ओनली बट आल्सो, हाँ, कोरिलेटिव कंजंक्शंस हम पहले बात कर चुके हैं कि इनको कैसे यूज़ करना है, यहाँ पे बस मेयरली यूज़ किया है राइटर ने। ठीक है जी, आप इस पूरे पैराग्राफ को अगर देखते हैं, 9 सेंटेंसेस इन सेंटेंस, एक राइटर, असल में राइटर कहना इतना सा चाह रहा था कि ये डिस्ट्रक्शन ऑफ यूजलेस एंड वर्थलेस बुक्स, वाई इज इट नेसेसरी। और उसने आर्गुमेंट को शुरू कैसे किया कि लोग इनको डिस्ट्रॉय नहीं करते, बल्कि वो समटाइम्स जब उन्हें कुछ चैरिटी वगैरह करने का मौका मिलता है, इस किस्म की चीज़ें दे देते हैं, और ये वर्थलेस किस्म की चीज़ें दे के वो एक किस्म की सेटिस्फेक्शन महसूस करते हैं। ऑन द अदर हैंड क्या होना चाहिए कि इस किस्म की जो बुक्स हैं, जो यूजलेस टाइप ऑफ बुक्स हैं, उनको डिस्ट्रॉय करना चाहिए, और ये एक सोशल नॉर्म होना चाहिए या गवर्नमेंट का एक प्रोसीजर होना चाहिए। अब ये गवर्नमेंट का प्रोसीजर होना चाहिए, ये मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि राइटर बाद में जो डिटेल्स देगा हाउ ही डिस्ट्रॉयड हिज बुक्स, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि किस तरह से ये इजी नहीं है कि बुक्स को डिस्ट्रॉय किया जाए। अब अगर सरकारी तौर पे इनका कोई इंतज़ाम कर दिया जाए कि आप बुक्स कैसे डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, या कोई ऐसी जगह होनी चाहिए जहाँ पे आप बुक्स डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, तो आप उनको इजीली डिस्ट्रॉय कर दें। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूँ। बहरहाल, ये फर्स्ट पैराग्राफ आपने देखा, फर्स्ट पैराग्राफ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि फर्स्ट पैराग्राफ में राइटर्स अपने टॉपिक का इंट्रोडक्शन देते हैं, वो अपने टॉपिक के बारे में बताते हैं कि टॉपिक क्या है और उसको किस तरह से वो उस पर डिस्कस करेंगे, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो अपने इस इंट्रोडक्शन को भी देखना है। टू मी दिस इज़ नॉट अ वेरी आइडियल सॉर्ट ऑफ इंट्रो, मेरे लिए ये कुछ आइडियल सॉर्ट ऑफ इंट्रो नहीं है। वाई? बिकॉज मैं समझ रहा हूँ कि यहाँ पे आइडियाज़ थोड़े से क्लटर हैं, ज़्यादा आइडियाज़, और राइटर ने इनको, इट कुड हैव बिन अ लिटल मोर बेटर, बट लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ, ही इज़ अ मास्टर राइटर, और ये एतराज़ नहीं है कि उसने इस तरह से क्यों लिखा, बट यू कैन डिसाइड। इस तरह से आप अपने टॉपिक्स को इंट्रोड्यूस करवाते हैं। इंशाल्लाह इन अवर नेक्स्ट लेक्चर वी विल बी टॉकिंग अबाउट एट लीस्ट 2 पैराग्राफ्स ऑफ दिस लेसन। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।